નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદ્વીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ દસ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ સોળ આ પાઠનું નામ છે ચોરી આ પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડિયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને બિલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ દસ વિષય છે હિન્દી તેમાં બીજા સેમેસ્ટરમાં પાઠ સોળ આ પાઠનું નામ છે ચોરી સ્વાધ્યાય તેમાં પેલો પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે નીચે દે ગયે વિકલ્પો મેં સહી વિકલ્પ ચૂન કર ઉત્તર લીખીએ પેલો પ્રશ્ન છે માલતી કી આવાજ સુન કર બિંદુકી ચાલ મેં તેજી આ ગઈ

उसके चेहरे पर प्रसन्नता भरी मुस्कुराहट आ गई त्यार पछी प्रश्न नंबर बी निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न मालती के मन में बिंदु के प्रति क्या आशंका हुई जवाब मालती के मन में बिंदु के प्रति यह आशंका हुई कि वह अपनी मुट्ठी में घर की कोई कीमती चीज दबाए जा रहा है बीजो प्रश्न मालती को शांत करते हुए नंदन ने क्या कहा मालती बिंदु को उल्टी सीधी बातें सुनाने लगी तो नंदन ने उसे शांत करते हुए कहा कि असली बात जानने का यह तरीका नहीं है तीजो प्रश्न कूड़ा फेंकने की जगह पर नंदन और मालती को क्या दिखा कूड़ा फेंकने की जगह पर नंदन और मालती को थोड़े से काजू और थोड़ी किशमिश से पड़ी दिखे प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न नंदन ने बिंदु से चोरी की बात किस प्रकार मालूम की नंदन ने बिंदु को प्यार से समझा कर कहा कि वह सच सच बता दे कि अपने मुट्ठी में क्या ले गया है उसे कोई कुछ नहीं कहेगा इस तरह नंदन ने बिंदु को भरोसा दिलाकर उससे चोरी की बात मालूम की बीचो प्रश्न बिंदु ने अपने दोस्त का किस प्रकार पश्चाताप किया बिंदु कमरे में नीचे पड़े थोड़े से मेवे उठा लाया था पर उसे लग रहा था जैसे उसने दुनिया का बहुत बड़ा पाप कर डाला हो बिंदु अपने दोषों का पश्चाताप करने के लिए भूखा प्यासा एकांत एक में एक कमरे में मुंह छिपाकर पड़ा रहा त्रीजो प्रश्न बिंदु के न दिखने पर मालती को क्या चिंता हुई मालती ने घर बाहर सभी जगह छान मारा उसे बिंदु का कहीं पता नहीं चला दोपहर बीत गई और शाम होने को आई थी पर बिंदु नहीं लौटा मालती को अच्छा नहीं लगा वह चिंता करने लगी बेचारे ने सुबह से कुछ नहीं खाया था भूखा प्यासा जाने रहा होगा प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के पांच वाक्य में उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न नौकर के संबंध में नंदन और मालती के विचारों में क्या अंतर था जवाब मालती की नजर में बिंदु उन अन्य नौकरों की तरह है जो घरों में छोटी मोटी चोरिया करते करते बड़ी-बड़ी करने लगते, उसकी नजर में बिंदु एक चोर नौकर है और वह झूठ बोलता है। उसके साथ नरमी से पेश न आकर कड़ाई से पेश आना चाहिए नंदन की नजर में बिंदु चोर नहीं है वे अपने आप तथा मालती को ही चोर मानते हैं जिनके कारण बिंदु में चोरी की भावना का जन्म हुआ उनके विचार से सबको सब, सब चीज मिलनी चाहिए हमने उसे नहीं दिया इसीलिए बिंदु को यह चोरी करनी पड़ी प्रश्न चोरी का पता लग जाने पर नंदन ने बिंदु के साथ कैसा व्यवहार किया क्यों जवाब नंदन के आत्मीय व्यवहार से बिंदु ने स्वीकार कर लिया कि कमरे में नीचे गिरा थोड़ा सा मेवा व उठा लाया था नंदन को यह सुनकर जरा भी गुस्सा नहीं आया बल्कि वह बिंदु को लेकर कमरे में गया और कंस्तर से एक मुट्ठी मेवा निकालकर उसने बिंदु को खाने के लिए दिया नंदन इसी विचारधारा के ही विचारधारा के ही सब चीजें सबको मिलनी चाहिए त्यारछी त्रीजो प्रश्न बिंदु के प्रति सहानुभूति जगने पर मालती ने क्या किया जवाब दोपहर बीती और शाम होने को आई पर बिंदु अब तक नहीं लौटा यह सोचकर मालती को चिंता होने लगी बेचारा भूखा पैसा जाने कहा भटक रहा होगा उसके मन में बिंदु के प्रति सहानुभूति जग गई उसने कमरे से बाहर आकर देखा बगीचे में चक्कर लगाया कि कहीं पेड़ के नीचे पड़ा सो न रहा हो फिर वह अपने आप को कोसने लगी कि उसने छोटी सी बात को इतना तुल क्यों दिया तभी उसे कुंदन से पता चला कि बिंदु नदी वाली कोठरी में पड़ा है सुनते ही वह तुरंत जाकर वहां से बिंदु को उठाकर ले आई। कर उसे खाना खिलाया। प्रश्न नंबर पांच उचित जोड़ बनाइए मालती बिंदु और बिंदु ठहर कहा जाता है बिंदु सच बाबूजी मेरे हाथ में झाडू झाड़ू थी और कूड़ा था नंदन कहता है असली बात जानने का यह तरीका है मालती अरे बोलता क्यों नहीं मुंह में चबान नहीं है कुंदन अरे वह तो नदी वाली कोठरी में पड़ा है त्यार पी प्रश्न नंबर छ निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द दीजिए बेईमान तो तेनो विरोधी शब्द ईमानदार मालिक नौकर असली नकली झूठ सच त्यार प्रश्न नंबर सात निम्नलिखित शब्दों की भाववाचक संज्ञा बनाई बच्चा बचपन मुस्कुराना, मुस्कुराहट लड़का लड़कपन प्रसन्न प्रसन्नता बूढ़ा, भुटा, बुढ़ापा पागल पागलपन चोर चोरी त्यार नंबर आठ आशय स्पष्ट कीजिए पहलू लातो के देव बातों से नहीं मानते हैं समाज में दो तरह के लोग होते हैं कुछ लोग प्रेम से कहने पर कोई काम करते हैं तो कुछ लोग लाख समझाने पर भी वह काम नहीं करते लेकिन मारने या डांटने पर वे उस काम को करने के लिए तैयार हो जाते हैं ऐसे लोग प्रेम की भाषा नहीं समझते उनके साथ नरमी का व्यवहार न कर कड़ाई से काम लेना पड़ता है उनके साथ उसी भाषा में व्यवहार करना चाहिए जिस भाषा को वे समझते हैं बीजू हम क्यों ऐसी चीजें खाए जो सबको नहीं मिलती इसी से तो चोरी की भावना को जन्म मिलता है मनुष्य का स्वभाव है कि वह किसी व्यक्ति को किसी वस्तु का इस्तेमाल करते हुए देखता है तो उसे पाने की उसकी भी इच्छा हो जाती है यदि वह वस्तु उसे उपलब्ध नहीं होती तो वह चोरी से उसे प्राप्त करने में भी नहीं हिचकता इसलिए जब तक सब चीजें सबको नहीं मिलती चोरी बंद नहीं हो सकती चोरी की भावना पनपने न देने કા એક ઉપાય હે કે લોકો કોઈ ચીજો કા ઉપયોગ કરને સે બચના ચાહીએ જો સબકો ઉપલબ્ધ નહીં હો વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ દસ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ સોળ તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાય સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ સત્તર ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો